बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जो मुझ पर एक बार दुरूद शरीफ पढ़ेगा अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें भेजता है। सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु तआला मुहम्मद। नमाज पढ़ना भी अजीम सुन्नत है हमारा राशिद अत्तारी नूरी दवा खाने की तरफ से। और आप देख रहे हैं मुजरब नुस्खे, एक नुस्खा लेकर रहे हो नज़ला ज़ुकाम और बलगम के लिए। मौसम चेंज हो रहा है तो तकरीबन हर बंदा, बच्चा, बूढ़ा, औरत, मर्द सब बेचारे बीमार नज़र आ रहे हैं। नज़ला ज़ुकाम लगा हुआ है, बेचारों को बलगम बनी हुई है, तो ये बेहतरीन इलाज है। ठीक है, इंशाल्लाह नज़ला ज़ुकाम ख़त्म होगा, सीने की जलन ख़त्म होगी, बलगम बनने से बचेंगे इंशाल्लाह। सुबह करना क्या, आपने एक जड़ी बूटी है मेथी दाना, इसका इस्तेमाल बेहतरीन होता है। सुबह शाम ना 2 चाय के चम्मच लेकर ना मेथी दाना 1 कप पानी में जोश दे के ना थोड़ा गर्म कर कर, तो नीम जब देखेगा कि नीम गर्म हो गया, हो गया ना, नीम गर्म हो गया तो उसमें शहद मिला लीजिएगा, मीठा कर लीजिए उसको, तो मुसलसल इस्तेमाल करें इंशाल्लाह दामी नज़ला भी ख़त्म होगा, बच्चों की सारी बलगम ख़त्म हो जाएगी। और ये बेहतरीन इलाज है, लाजमी कीजिएगा, कोई नुकसान नहीं है। ठीक है, सल्लु अल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।